हेलो गाइस, आपको मिलाते हैं सोनी जी से। ये प्राणी वो व्यक्ति है, इसकी अभी शादी है नवंबर में। ये लौंडा शादी छोड़ के ट्रिप पे निकला हुआ है। लगा लीजिए, पहले जगदलपुर का लगा रहा हूँ। बोलो बजरंगबली की जय। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो भाई आज हम निकल गए हैं विशाखापट्टनम के लिए। भाई 3 बजे निकलना था, 3 बजे का प्लान करके उसके टाइम लगभग 5:30 हो चुका है। दोस्तों 6:05 हो चुके हैं, पहुंचे फेकारी। ओके, यहाँ के लोग थोड़ा ज्यादा फेंकते हैं ऐसा मुझे लगता है। सोनी जी, आपको पता है ये सब इतना सारा गोबर क्यों है रोड पे? आपको दूसरा सवाल पूछते हैं। यू नो व्हाट इज कॉमन बिटवीन अ वुमेन एंड काउज? दोनों ही साफ जगह देख के हक देते हैं। आगे क्या है? बस्ती, हस्ती का बस्ती। भाई 200 किलो बैग यहीं रहते ना। अभी ये वाला ब्रेक थोड़ा सा